हेलो। देखो, 12 अगस्त को एनटीपीसी का स्किल टेस्ट है। स्किल टेस्ट मतलब वही टाइपिंग होगी। ओके, तो उसमें जो उन्होंने बोला है, जो नोटिफिकेशन में भी था कि इंग्लिश में तो 30 वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, ठीक है, वर्ड पर मिनट की होनी चाहिए, और हिंदी में होनी चाहिए 25 वर्ड पर मिनट की, ठीक है। अब वो कहते हैं कि 5% एरर अलाउड है दोनों में। ओके, अब पाँच, ये 10 मिनट के अंदर है, 10 मिनट आपको टाइप करना पड़ेगा। ओके, यानी कि 1 मिनट में 30 वर्ड, तो इंग्लिश में ये हिंदी में है, तो इंग्लिश में आपको कितने वर्ड्स छापने हुए टोटल, उनके अकॉर्डिंग 300 वर्ड्स, ठीक है। यानी कि लगभग वो 1500 से 1600 की डिप्रेशंस, मतलब इतनी बार स्पेस को और बाकी सारे वर्ड्स को मिला के जितने भी लेटर्स होते हैं इतनी बार आपको की दबानी पड़ेगी टोटल, स्पेस भी मिला के। ओके, इसमें 250 वर्ड्स हो जाएंगे टोटल, और आपको लगभग का 5 गुना कर दो, लगभग 1250 से 1350 इतने डिप्रेशन करने होंगे हिंदी में। अब ये तो चलो सब बताते हैं, सब बता रहे हैं, हर एक यूट्यूबर यही बता रहा है। ओके, पर अब मेन बात जो कोई नहीं बता पा रहा है वो ये है, क्योंकि उन्होंने इतनी रिसर्च की नहीं होती है, बस वीडियो बना देते हैं कि ये एरर कैसे काउंट करने हैं, एनटीपीसी कैसे एरर काउंट कर रहा है, काउंट कैसे होंगे ये एरर। वो तो कह दिया चलो 5% है, कोई भी लगा लेगा कि हाँ 300 वर्ड्स है ना, और उसका 5%। ओके, तो कोई भी बता देगा 15 एरर हो गए, 15 एरर्स हो गए, तो सब यही बोले जा रहे हैं 15 एरर हो गए, 15 एरर हो गए। और बताता हूँ ये क्या उठा के ला रहे हैं, ये देखो, ये 2014 का पड़ा हुआ है एक इसका, ये देखो 2014 में हुआ था कोई, बिलासपुर छत्तीसगढ़ का है वेन्यू, हाँ किसी भी इस जगह हुआ होगा, क्लर्क का और अकाउंट का टाइपिंग, जो टाइपिस्ट का टाइपिंग टेस्ट था 2014 में, और कब की भर्ती थी 2012 की, उसका ये चीज़ उठा के लाए, ये चीज़, ये आपको सब जगह दिख जाएगी। इसी एग्जाम्पल को लेकर हर एक, मैंने आज आज मैंने अपने 4-5 घंटे लगा के वीडियोस देखी, सारी वेबसाइट खोजी, और मिला क्या, ये हर एक यूट्यूबर सेम एग्जाम्पल से ये कोट किए जा रहा है कि देखो उसने 1600 वर्ड कर दिए थे, 1600 स्ट्रोक कर दिया, मतलब डिप्रेशन कर दिया, इतनी बार कीज़ दबा दी, पाँच पाँच कीज़ को वो एक वर्ड मानते हैं, तो 1600 बटे 5 तो 320 उसके वर्ड टाइप किए उस बंदे ने। इसका इसका 5%, यानी कि 16 मिस्टेक्स उसकी माफ़ हो जाएंगी। ओके, बस इतना बोलते हैं वो सब, पर उस बंदे ने कितनी मिस्टेक कर दी है, 19 मिस्टेक कर दी है, ठीक है। ओके, उसने 320 वर्ड तो छाप दिए 10 मिनट में, पर उसने मिस्टेक कर दी है 19, पर माफ़ कितनी थी, 16। तो ये सब बताते हैं। अब उसका आगे क्या होगा, उसकी स्पीड कैसे एवेल्यूएट होगी, वो कह रहे कि जो 3 वर्ड्स हैं, है ना, 320 में से उसने 3 ज़्यादा मिस्टेक की है, तो 3 का 10 गुना 30 वर्ड्स माइनस कर देंगे, यानी कि 290 आ जाएगा, 290 को 10 से डिवाइड कर देंगे, यानी कि 29 उसकी स्पीड आ जाएगी, तो वो फेल हो जाएगा क्योंकि 30 चाहिए। तो ये सब ने बता दिया, मैं सुन चुका हूँ। पर अब जो मेन बात आई, तो ये भाई ये 16 मिस्टेक जो अलाउड है, और जो इस बंदे ने 19 मिस्टेक्स कर दी थी, तो वो कौन सी मिस्टेक्स हैं, ये तो बताओ कोई, किस टाइप की मिस्टेक है, हैं? कि पूरा पूरा का पूरा मैं वर्ड गलत लिख दूँ, हाँ, वो एक मिस्टेक होगी। या फिर मैंने जैसे ये टाइप डी लिखा है भाई, टाइप्ड में पी डी लिख दूँ, टाइप्ड, तो यह ये एक मिस्टेक होगी। या मैं इसकी जगह एक्स पी एक्स वाई एक्स एक्स कुछ भी लिख दूँ, कि ये लिख दूँ, तो ये एक मिस्टेक होगी। हाँ, तो इसको कोई नहीं बता रहा है कि मिस्टेक काउंट कैसे होंगी, किस टाइप की मिस्टेक्स काउंट होनी है, ये किसने बताया ही नहीं, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं है। अब देखिए, मैंने मैंने क्या किया, मैंने अभी जो रिसेंट में हुआ था स्टेनो का, ये अभी पूरा इस पीडीएफ पड़ी है इसकी, आप सर्च कर लेना, मैं ऐसे झूठ नहीं बोलूँगा। ये हुआ था 2021 में, स्किल टेस्ट था स्टेनो का, ठीक है। रिज़ल्ट भी आया था अक्टूबर नवंबर सितंबर के करीब आया था इसका रिज़ल्ट। फिर स्किल टेस्ट हुआ, तो
इनको जो नोटिफिकेशन मिला स्किल टेस्ट का, या इनके नोटिफिकेशन में जो था वो ये था कि फुल मिस्टेक्स और हाफ मिस्टेक्स। तो फुल मिस्टेक्स क्या है और हाफ मिस्टेक क्या है, तो ये पता करना सबसे बड़ी बात है। वो कह रहा है कि फुल मिस्टेक्स वो ऐसे काउंट करेंगे जो आप हम 300 से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि 300 मिनिमम क्राइटेरिया है। 300 वर्ड तो छाप नहीं है। अगर 300 वर्ड से कम छापते हो आप, 290 वर्ड छापते हो 10 मिनट में, है ना, तो आप तो वैसे ही डिस्क्वालीफाई हो। ओके, आपको भगा देंगे, आपकी कॉपी भी चेक नहीं होगी। अब आप 300 से ज़्यादा कितने भी छाप दो, वो भी कितने कैसे छापने हैं वो देखिए। यहाँ पे एनटीपीसी का एक आरटीआई का रिप्लाई है। वो कह रहा है कि देखो, वो कह रहा है परीक्षा के दौरान सही टाइप हुआ वर्ड हरे रंग से, गलत टाइप हुआ वर्ड रेड रंग से, ठीक है, टाइप किया जाना है वह पीले रंग से हाईलाइट होगा। और जिस वर्ड को टाइप किया जाना है वो पीले वर्ड से, मतलब उसमें जैसे कर्सर जो होता है ना, जैसे एक लाइन लिखी होगी उस पर वो आता रहेगा पीला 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 पीला, उसको छापना है नीचे। गलत छाप दिया तो वो रेड हो जाएगा वर्ड। जैसे मान लो ऊपर ए पे येलो आ रखा है वो हाईलाइटर, नीचे आपने ए की जगह एस छाप दिया तो ये रेड में आएगा। ओके, ये रेड में आएगा। और आपने सही छापा है, ए ही छापा है, तो ये ग्रीन में आएगा। ठीक है, और माउस के बाद लॉगिन हो जाएगा। और मतलब ये है, बैक स्पेस नहीं चलेगा, कोई एडिटिंग टूल नहीं चलेगा। और वो कह रही है कि आपने अगर पूरा पैराग्राफ छाप लिया 10 मिनट में, ओके, जितने भी उन्होंने 300 राउंड वर्ड्स दिए होंगे उसको छाप लिया है आपने, मान लो 8 मिनट में ही छाप दिया, तो आप बचे हुए 2 मिनट में स्टार्टिंग का पैराग्राफ फिर से छापना स्टार्ट कर दो। एंटर दबाओ, नीचे वाली लाइन में आओ। अगर ऊपर वाले पैराग्राफ में टैब है, मतलब इतना बड़ा स्पेस है पैराग्राफ स्टार्ट होने से, ये टैब होता है, तो आप एंटर के बाद टैब दबा दो एक बार, फिर आपका पैराग्राफ यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा, फिर से आप यहाँ से छापना स्टार्ट कर दो। ठीक है, क्योंकि आपको पैराग्राफ छापना है जो ऊपर लिखा है। एक तो ये हो गया। ओके, पूरा छापने के बाद क्या करना है, अब जो मेन बात है वो है मिस्टेक। तो मिस्टेक काउंट होनी है, जो 300 वर्ड्स हैं मिनिमम, 300 वर्ड्स पे हम लेते हैं, तो 300 वर्ड्स का 5% कितना हो गया, 15 वर्ड्स हो गए। तो 15 एरर्स आपके अलाउड हैं, एरर्स अलाउड। ठीक है, तो ये तो आपके अलाउड हो गए। अब काउंट कैसे करने हैं, फुल मिस्टेक्स एक एरर काउंट होगा, और हाफ मिस्टेक हाफ एरर काउंट होगा। ठीक है, उसका नाम ही यही है, हाफ मिस्टेक। तो हाफ मिस्टेक क्या होंगी कि उनको हाफ काउंट करेंगे, और टोटल इनका 15 आना चाहिए, मतलब 15 से कम। ओके, जैसे यहाँ से हम एक मिस्टेक करते हैं कि आपने कोई वर्ड ही छोड़ दिया, जैसे बीच में से ये मिस्टेक्स आर, आर आप खा गए, तो ये एक मिस्टेक काउंट हो गई आपकी। ओके, अब ये समझ आ गया। अब वो कह रहे हैं रॉन्ग वर्ड या कोई रॉन्ग नंबर लिख दिया। ओके, तो वो कह रहे हैं जैसे कि जैसे डेट है, इस डेट की जगह उसने दे लिख दिया, तो यहाँ पे एक और मिस्टेक काउंट होगी। अब वो कह रहा है कोई एडिशनल वर्ड जोड़ दिया, तो जैसे डेट है ये, या फिर जैसे ये हाँ, ट्रांसक्रिप्शन द और जोड़ दिया इस जगह उसने खुद से, तो ये एक और ऐड हो गया। तो अभी तक हम 3 मिस्टेक कर चुके हैं उनके अकॉर्डिंग। ठीक है, ये 3 मिस्टेक्स हो गई। अब ऐसे ही उसने मान लीजिए स्किल टेस्ट, स्किल की जगह फिर स्किल के बाद भी दा लगा दिया, तो एक और मिस्टेक हो गई, उसकी 4 मिस्टेक्स हो गई फुल। ओके, अब ये तो फुल मिस्टेक्स की बात होगी। अब हाफ मिस्टेक्स, हाफ मिस्टेक्स में वो कहते हैं लेटर, ओमिशन ऑफ लेटर। कि आप कोई वर्ड लिख रहे हो, जैसे ग्रुप वर्ड लिख रहे हो, आप ग्रुप में GROP लिख दो ग्रुप, ठीक, उसको वो समझेगा कि हाँ ठीक है आपने आधा ऑलमोस्ट वर्ड सही लिखा है, बस एक बीच में ओ लेटर ओमिट हो गया, तो वो आपको एक मिस्टेक काउंट नहीं करेगा, इसको वो करेगा आपकी हाफ मिस्टेक काउंट। ओके, अब अगला वर्ड्स मान लेते हैं, जैसे ये ट्रांसपोजिशन है। ट्रांसपोजिशन में आपका एक ओ गायब हो गया, या ओ की जगह आप मान लेते हैं ए लग गया। ठीक है, तो पूरा तो वर्ड ठीक है आपका, बस ओ की जगह ए लग गया है, तो ये भी आपकी एक हाफ मिस्टेक होगी। यानी कि अभी तक आप ग्रुप का GROP लिखकर और ट्रांसपोजिशन का TRANSATION लिखकर आपने अभी तक सिर्फ एक मिस्टेक की है। इस जगह आपने 2 मिस्टेक नहीं की है, इस जगह आपने की सिर्फ एक मिस्टेक। वैसे ही अगर
ठीक है। रॉन्ग कैपिटल, कैपिटल जैसे कहीं आप कैपिटल आना है आपने स्मॉल बना दिया है, जैसे कैपिटल का ये सी स्मॉल कर दिया आपने, ओके। तो इसकी भी आपको क्या मिस्टेक काउंट होगी, हाफ मिस्टेक काउंट होगी। या फिर मेनली जैसे आपने एस लगा दिया है ना, यूजिंग सिंगुलर फॉर प्लूरल नाउन, मतलब एस ज़बरदस्ती एस लग गया है ना, छोटा सा मिस्टेक है कि एस लग गया एक, ओके। जैसे इंक्लूडिंग्स हो गया, बस ऐसे कुछ भी। लेटर्स में आपने एस नहीं लगाया, सिर्फ लेटर लिख दिया, तो ये सब आपकी क्या हो मिस्टेक होंगी, हाफ मिस्टेक्स होंगी, ओके। कॉमा लगाना भूल गए, फुल स्टॉप लगाना भूल गए, ये पंचुएशन मार्क लगाना भूल गए, ये सारी आपकी एज अ हाफ मिस्टेक्स काउंट होंगी। अब देखा जाए जैसे ऊपर हमने ये 3 मिस्टेक कर दी, तो वो टोटल यहाँ पे 3 मिस्टेक काउंट हो रही हैं, ये पूरी आपकी 3 मिस्टेक होगी। तो यहाँ पे आपने जैसे मान लेते हैं एक जगह आपने गलत वर्ड लिखा था, यहाँ पे ट्रांसपोजिशन ग्रुप की हाफ, ट्रांसपोजिशन की हाफ, कैपिटलाइजेशन की हाफ, डॉट नहीं लगाया उसकी हाफ, ठीक है। आपने यहाँ पे सिर्फ कितनी मिस्टेक की है, 2। असल में आपने 4 जगह गलती की है, पर काउंट क्या होंगी, ये 2 मिस्टेक काउंट होंगी। तो आप टोटल इस हिसाब से आपने अभी तक 5 मिस्टेक कर दी, ओके। यानी कि आपको मान लीजिए इतनी मिस्टेक हुई है तो आपको कुछ भी नहीं होगा, आप बिल्कुल एलिजिबल हो जाएंगे। 300 वर्ड छाप के आओ, 15 मिस्टेक से कम करो, ऐसे काउंट करके, और आप एलिजिबल हो, ओके। ये तो अभी का था। अब एक और है, ये देखो ये पड़ा है जो यहाँ पे देखिए, ये देखना पड़ेगा, इंस्ट्रक्शन टू द कैंडिडेट ऑन ई कॉल लेटर फॉर द टाइपिंग टेस्ट। ये 2015 के NTPC एग्जाम का है, स्किल टेस्ट। इसमें भी क्या लिख के आया था, इसमें भी ऐसे लिख के आया था कि फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक का हाफ, ओके। ऑब्वियसली आपने 4 हाफ मिस्टेक की थी ऊपर, तो 4 की जगह ये तो काउंट किया था अभी हमने ऊपर वाले एग्जाम्पल में 5, ठीक है ना, हाफ ऑफ हाफ मिस्टेक्स, ओके। तो टोटल नंबर ऑफ मिस्टेक ऐसे काउंट होती है, नंबर ऑफ फुल मिस्टेक प्लस नंबर ऑफ नंबर ऑफ हाफ मिस्टेक्स, ओके। और वो फॉर्मूला तो यही है जो यहाँ पे बता रहे हैं लोग सारे के सारे, ओके। तो बस यही है। अब और क्या बताना था, हाँ, और ये देखो, और यही सेम फॉर्मूला एक सोनी टाइपिंग करके है, वो अप्लाई कर रहे हैं NTPC वाले सेक्शन में। NTPC वाले में अगर आप टाइपिंग दोगे तो जैसे ये स्पीड आई है 40 वर्ड पर मिनट की, एक्यूरेसी 95.97 है, तो एरर हुआ है सिर्फ 4%, तो हम क्वालिफाइड हैं। अब देखो उन्होंने कैसे काउंट किया, फुल मिस्टेक काउंट किया 2, वो कह रहे हैं कि 2 ज़्यादा वर्ड लगा दिए, कहीं सब्स्टिट्यूशन किया है, सॉरी सब्स्टिट्यूशन चेंज कर दिया है बीच में। ओमिशन मतलब गायब कर देना, सब्स्टिट्यूशन मतलब कोई एक्सचेंज कर देना, और एडिशन मतलब ऐड कर देना कुछ। तो सिर्फ कोई 2 वर्ड वो हो गए होंगे, दा की जगह ए लग गया होगा, ऐसे हाफ मिस्टेक्स हो गई हैं, क्योंकि हाफ मिस्टेक ना मेनली ज़्यादा हो जाती है ना स्पेलिंग में, क्योंकि मेनली SA और उसमें OP में ऐसे ना LK में ऐसे बहुत ज़्यादा मिस्टेक हो जाती है हार्ड लगते वक्त, तो उसने हाफ मिस्टेक ऐसे काउंट किए हैं, तो 2 + 13, तो टोटल मिस्टेक होगी 15, पर इग्नोरेबल मेरी 20 थी। क्यों 20 थी, क्योंकि मेरा स्पीड ज़्यादा थी, है ना, ग्रॉस स्पीड 40 की थी, तो इस वजह से मेरे लिए 400 का 5%, ठीक है ना, 5% ऑफ 400 इज़ 20, तो मेरे लिए 20 मिस्टेक्स वो थी, फ्री थी, और मतलब फ्री क्या अलाउड थी, और मैंने 15 कर दी, तो मैं 5 से के मार्जिन से पास हो गया, ओके। तो इसलिए काफ़ी कम मार्जिन है, और ये हाफ मिस्टेक ज़्यादा हो गई है, इसलिए ऐसा हुआ है। और सब कुछ मैंने बता दिया। देखो बात यही है कि टोटल मिस्टेक्स जो हैं, टोटल एरर्स हैं, वो हो रहे हैं आपके काउंट फुल प्लस हाफ का, जितने भी टोटल हाफ है उनका हाफ, ओके। जितने टाइप किए हैं वर्ड्स तुमने, मान लो 360 टाइप किए हैं, इसका 50% मतलब 5%, 18 मिस्टेक्स आपकी, 18 एरर्स जो कि आपने ऐसे काउंट किए होंगे टोटल मिस्टेक से, वो माफ़ होंगे। 17 कर सकते हो आप, 18 तक कर सकते हो। 18 के बाद जैसे ही एक करोगे तो वो 10 गुना होके
आपकी स्पीड को घटा देगा। ओके, तो ये है पूरी एनालिसिस एनटीपीसी के एग्ज़ाम की। 12 तारीख को होगा, मेरा भी है 12 तारीख को एनटीपीसी का स्किल टेस्ट। ठीक है, आप करना चाहें तो ये सोनी टाइपिंग वाला अच्छा है, आप इस पर कर सकते हैं प्रैक्टिस। ओके, बस यही बताना था। थैंक यू। अच्छी लगी हो वीडियो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए।